Hello friends, I'm Himanshu Kapoor. This is our next video on time and work question. So let us start with the questions. A takes 4 days more and B takes 9 days more than the time taken by A and B together. In how many days will they finish the work? Question mein kya kaha gaya hai ki A plus B kisi kaam ko jitne samay mein pura karte hain utne samay mein A plus B ke comparison mein 4 din zyada leta hai aur B 9 din zyada leta hai. हमें ये बताना है कि दोनों मिलकर काम को कितने दिन में पूरा करेंगे. Now come to the solution. Suppose if A plus B is taking X number of days, that means A is taking X plus 4 days and B is taking X plus 9 days. हमने क्या किया, हमने अज्यूम कर लिया कि a प्लस b जो है x नंबर ऑफ डेज ले रहे हैं किसी काम को पूरा करने में, और क्वेश्चन में ये बताया गया है कि a 4 दिन ज्यादा लेता है a b से, a और b से, और जो b है वो 9 दिन ज्यादा लेता है जितने समय में a और b काम को पूरा करते हैं. तो अब हम क्या करेंगे, इफ a इज टेकिंग x प्लस 4 डेज एंड b इज टेकिंग x प्लस 9 डेज, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द टोटल वर्क. That is x plus 4 into x plus 9. Find the efficiency of A, that is x plus 9. Efficiency of B, that is x plus 4. Now, we have to find the number of days in which total work is done by A and B together. So, number of days, or you can time, in which A plus B together can complete the work. So, divide this total work, that is x plus 4. Into x plus 9 with the efficiency of a and b, that is x plus 9 plus x plus 4. And we suppose a plus b is taking x number of days, so put the value of number of days taken by a plus b to complete the task. So multiplying these two equations, we get x square plus 13x plus 36, 2x plus 13. Now equating both sides, we got 2x square plus 13x, that must be equal to x square plus 13x plus 36. 13x is cancelled out, so we get x square is equal to 36, or we can say x is equal to 6. This means A and B together will complete the whole work in 6 days. I repeat the question, हमने क्या किया, हमने suppose कर लिया कि किसी काम को करने में A और B को X number of days लग रहे हैं, और जो A है अकेला उस काम को X plus 4 दिन में करता है, और B जो है अकेला उस काम को X plus 9 दिन में करता है. तो हमने क्या किया, हमने total work, हमने इसको total work assume कर लिया. ऐसे ही हमने क्या किया कि A की efficiency find out करी, फिर हमने B की efficiency find out करी. अब हमने क्या किया, हमें number of days find out करने हैं जिसमें A plus B जो है हमारे काम को पूरा करेगा. अब ये क्या है, हमारा total work. इस total work को हमने A की efficiency से और B की efficiency से divide कर दिया दो, और हमने suppose किया था starting में ही कि जो A है A plus B को किसी काम करने में X number of days लग रहे हैं, तो हमने यहाँ पे X रख दिया और दोनों side equation को इक्वेट कर दिया, तो हमें x की वैल्यू मिल गई 6. और इसी क्वेश्चन के अंदर अगर हमसे ये पूछा जाए a alone will complete the work in how many days, so a will complete the work in x plus 4 days, that means x plus 6, sorry x plus 4, here the value of x is 6, 6 plus 4, that is a will complete the work in 10 days, and similarly b will complete this work in x plus 4, that is x plus 9, sorry, x plus 9, that is 6 plus 9 is equal to 15 days. अब ये जो था ना, ये हमारा डिटेल्ड मेथड है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का. अब जो है इस क्वेश्चन को हम ट्रिकी अप्रोच से सॉल्व करेंगे. नाउ द ट्रिकी अप्रोच फॉर दिस क्वेश्चन, वी हैव सपोज्ड इफ a प्लस b इज टेकिंग x नंबर ऑफ डेज टू कंप्लीट द टास्क, दैट मीन्स a इज टेकिंग x plus 4 days and b is taking x plus 9 days. So what we have to do,
that means if A is taking x plus 4 days and B is taking x plus 9 days, so number of days, number of extra days taken by A and B, that is 4 and 9. Multiply these days and take their square root, that will give you the number of days in which task is completed by A and B together. That is 6 days. हमने क्या किया इस टाइप के क्वेश्चन में, हमें क्या करना है, हमने सपोज किया ए और बी को किसी काम को करने में x डेज लग रहे हैं और ए को लग रहे हैं x प्लस 4 डेज और बी को लग रहे हैं x प्लस 9 डेज. तो अब जितने डेज एक्स्ट्रा ए ले रहा है, जितने डेज एक्स्ट्रा बी ले रहा है, उन दोनों को हमने मल्टीप्लाई किया, उनका स्क्वायर रूट लिया, उससे हमें डायरेक्ट ये पता चल जाएगा कि ए और बी किसी काम को करने में कितने दिन लेंगे. तो ये 6 डेज आंसर. Now the next question is, A takes 27 days more and B takes 3 days more than the time taken by A and B together. In how many days A alone will finish the same work? ये question भी same है last question की तरह. हमें क्या कहा गया है question में कि A जो है 27 दिन ज़्यादा लेता है जितने समय में A और B किसी काम को पूरा करते हैं और B जो है 3 दिन ज़्यादा लेता है जितने समय में A और B काम को पूरा करते हैं. Now come to the solution. Suppose if A plus B is taking X number of days, that means A is taking X plus 27 days and B is taking X plus 3 days. तो हमने last question में क्या किया था, जो number of days जो extra हमारे A ने लिए हैं और जो हमारे बी ने लिए हैं, इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे और इनका स्क्वायर रूट लेंगे, तो वो हमें नंबर ऑफ डेज देगा जिसमें ए और बी काम को मिलकर पूरा करेंगे. अब हमने क्या अज्यूम किया था, हमने अज्यूम किया था ए और बी जो है काम को पूरा करने में एक्स डेज ले रहे हैं और ए जो है अकेला काम को पूरा करने में एक्स प्लस 27 डेज ले रहा है. तो अब हमारे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, हमारी जो यहाँ पे जो x की वैल्यू है कितनी है 9 डेज. अब हम 9 डेज में 27 ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, नंबर ऑफ डेज इन विच ए अलोन विल कंप्लीट द टास्क, दैट इज 36. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ए कैन कंप्लीट अ वर्क इन 5 मोर डेज देन बी व्हाइल ए डज द सेम वर्क इन 9 मोर डेज देन सी. If A plus B can complete the whole work in same time in which C alone does the whole work, so we have to find in how many days A alone will complete the work. हमें question में क्या कहा गया है कि A को कोई काम करने में B से 5 दिन ज़्यादा लगते हैं और जबकि A को उसी काम करने में C से 9 दिन ज़्यादा लगते हैं. और जो है हमारी third statement हमें क्या कहती है कि सी जिस समय में किसी काम को पूरा करता है उतने ही समय में ए और बी दोनों मिलकर उस काम को पूरा करते हैं. हमें ये बताना है कि ए अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा. सो फ्रॉम द थर्ड स्टेटमेंट it is clear that the number of days taken by A plus B is equal to the number of days taken by C alone. That means the efficiency of A plus B and C is 1:1. Now, if we suppose if C is taking X number of days to complete a task, that means A will take X plus 9 days to complete the same task. क्यों, हमने क्या किया, हमने क्या किया, हमें बोला गया है कि जितने समय में C किसी काम को पूरा करता है उतने समय में A और B दोनों मिलकर उस काम को पूरा करते हैं. इस स्टेटमेंट से हमें क्या पता चला, हमें ये पता चला कि A और B दोनों की जो कंबाइन एफिशिएंसी है वो हमारी C की एफिशिएंसी के इक्वल है. अब हमने ये मान लिया कि C जो है उसको X नंबर ऑफ डेज लगते हैं किसी काम को पूरा करने में,
और हमें स्टेटमेंट में सेकंड स्टेटमेंट में क्या कहा गया है कि ए जो है किसी काम को करने में सी से 9 दिन ज़्यादा लेता है. इसका मतलब अगर सी जो है हमारे एक्स नंबर ऑफ डेज ले रहा है तो ए हमारा एक्स प्लस 9 डेज लेगा. और फर्स्ट स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि ए जो है किसी काम को करने में बी से 5 दिन ज़्यादा लेता है. इसका मतलब जो बी है काम करने में ए से 5 दिन कम लेगा. तो कम लेगा तो इसका मतलब बी कितने दिन लेगा? बी लेगा एक्स प्लस 4 डेज. आई रिपीट, अगर सी जो है किसी काम को करने में एक्स नंबर ऑफ डेज ले रहा है तो ए जो है उसी काम को करने में एक्स प्लस 9 डेज लेगा. अब जो हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट है उसमें क्या कहा गया है? हमारी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उसमें हमें ये बोला गया है कि ए जो है किसी काम को करने में बी से 5 दिन ज़्यादा लेता है. अगर ए 5 दिन ज़्यादा ले रहा है तो इसका मतलब बी जो है ए से 5 दिन कम लेगा. अगर ए जो है एक्स प्लस 9 डेज ले रहा है तो बी जो है एक्स प्लस 4 डेज लेगा. तो हम पिछले क्वेश्चन वाला कंसेप्ट यहाँ पे अप्लाई करेंगे. हम क्या करेंगे, जो नंबर ऑफ डेज एक्स्ट्रा जो है ए ले रहा है और नंबर ऑफ डेज जो एक्स्ट्रा बी ले रहा है उन दोनों को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करके और उनका स्क्वायर रूट लेंगे. स्क्वायर रूट जो है हमें नंबर ऑफ डेज देगा जिसमें हमारा जो है ए प्लस बी और यू कैन से सी जो है अकेला मिलकर काम को पूरा करता है. हमने ए प्लस बी और सी क्यों लिखा? क्योंकि हमें थर्ड स्टेटमेंट में ये बोला गया है कि ए प्लस बी किसी काम को करने में जितना समय ले रहे हैं उतना ही समय सी को लगता है अकेले को उस काम को पूरा करने में. तो अब हमें नंबर ऑफ डेज पता लग गए जिसमें ए प्लस बी दोनों मिलकर काम को पूरा कर रहे हैं और सी पूरा कर रहे हैं. अब हमें ये बताना है कि ए अलोन विल टेक हाउ मेनी नंबर ऑफ डेज टू कंप्लीट द सेम टास्क. एज वी एज्यूम सी इज टेकिंग एक्स नंबर ऑफ डेज, दैट मीन्स सी इज टेकिंग 6 डेज एंड ए विल कंप्लीट द वर्क इन एक्स प्लस 9 डेज, दैट मीन्स 6 प्लस 9 डेज दैट इज इक्वल टू 15 डेज. हमने क्या किया, हमने दोनों जो जितने नंबर ऑफ एक्स्ट्रा डेज ए ले रहा है जितने नंबर ऑफ एक्स्ट्रा डेज बी ले रहा है उन दोनों को मल्टीप्लाई किया, उनका स्क्वायर रूट लिया. ये हमें नंबर ऑफ डेज देंगे जिसमें ए प्लस बी किसी काम को पूरा करेंगे और आप ये भी कह सकते हो सी अकेला उतने समय में काम को पूरा करेगा. और हमें ये पता है कि ए जो है ना सी से 9 दिन ज़्यादा लेता है काम करने में. तो हमने क्या किया, अब सी कितने दिन ले रहा है, सी 6 दिन ले रहा है तो ए कितना ले रहा है, एक्स प्लस 9 दिन ले रहा है. तो हमारा कितना हो गया 15 डेज में जो ए जो है ना अकेला इस काम को पूरा करेगा. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज ए डज अ वर्क इन 6 लेस डेज देन बी एंड 2 मोर डेज देन सी and C does the equal work in same time as A plus B do, then find in how many days B complete the whole work. हमें क्या बोला गया है कि A जो है किसी काम को करने में B से 6 दिन कम लेता है और C से 2 दिन ज़्यादा लेता है और C जो है अकेला किसी काम को उतने समय में पूरा करता है जितने समय में A और B दोनों मिलकर उस काम को पूरा करते हैं. हमें बताना है कि जो बी है वो अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा. दिस क्वेश्चन इज सेम एज दैट ऑफ प्रीवियस वन. नाउ कम टू द सॉल्यूशन. अब हमें जो सेकंड स्टेटमेंट से क्या पता चल रहा है, हमें सेकंड स्टेटमेंट से ये पता चल रहा है कि सी जो है जितने समय में किसी काम को पूरा करता है उतने समय में ए और बी काम को पूरा करते हैं. दैट मीन्स ए प्लस बी must be equal to C, or you can say the combined efficiency of A and B is equal to the efficiency of C. Suppose if C is taking X number of days to complete a task, that means A will take X plus 2 days to complete the task because A is taking 2 days extra than C. That means A will take X plus 2 days. Now, what the first statement says? First statement says A does a work in 6 less days than B. That means B is taking 6 days extra than A, or you can say 6 more days than A. That means B will complete the same task in X plus 8 days. So, what we'll do? Multiply the number of days taken by A and B and take their square root, that will give you the number of days in which C
will complete the task, or you can say A plus B can complete the task. Now we have to find the number of days in which B alone will complete the same work. So the number of days taken by B is X plus days, that is 4 plus 8, that is equal to 12 days. हमने क्या किया, हमने ये मान लिया कि C को काम पूरा करने में X days लग रहे हैं, तो A को कितने लगेंगे, X plus 2 days लगेंगे. और हमें पहले स्टेटमेंट में ये बताया गया है कि A जो है B से 6 दिन कम लेता है काम करने में. इसका मतलब जो B है वो A से 6 दिन ज़्यादा ले रहा है काम करने में. अगर हमारा A X plus 2 days ले रहा है तो B कितना लेगा, X plus 8 days लेगा. अब ये जो नंबर ऑफ एक्स्ट्रा डेज हैं जो कि A ने लिए हमारे और जो B ने लिए हमारे, उन दोनों को मल्टीप्लाई किया, उनका स्क्वायर रूट लिया, तो हमें नंबर ऑफ डेज मिल जाएंगे जिसमें C जो है हमारा काम को पूरा करेगा. और अब हमें ये बताना है कि B जो है काम को कितने दिन में पूरा करेगा. अब ये हमारे X की वैल्यू आ गई 4 डेज, और B को कितना लग रहा है, X plus 8 डेज लग रहे हैं. तो हमने क्या किया, 4 में हमने 8 ऐड कर दिया, तो हमें नंबर ऑफ डेज मिल गए जिसमें B जो है टास्क को कंप्लीट करेगा. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, 5 मैन और 6 वीमेन कैन कंप्लीट अ वर्क इन 12 डेज, इन व्हाट टाइम 2 मैन एंड 12 वीमेन विल कंप्लीट द वर्क. हमें क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि 5 मैन और 6 वीमेन किसी काम को पूरा करने में 12 दिन लेते हैं. हमें बताना है कि उसी काम को 2 मैन और 12 वीमेन कितने समय में पूरा करेंगे. नाउ कम टू द सॉल्यूशन. 5 मैन इज इक्वल टू 6 वीमेन. हमने ऐसा क्यों किया, हमें क्वेश्चन में बोला गया है कि 5 मैन और 6 वीमेन किसी काम को 12 दिन में पूरा करते हैं. दैट मीन्स द एफिशिएंसी ऑफ 5 मैन मस्ट बी इक्वल टू द एफिशिएंसी ऑफ 6 वीमेन. सो हेयर वी विल फाइंड द एफिशिएंसी ऑफ मैन एंड वीमेन इंडिविजुअली. सो द एफिशिएंसी ऑफ 1 मैन इज 6 यूनिट एंड द वीमेन इज 5 यूनिट. नाउ व्हाट वी हैव टू फाइंड, वी हैव टू फाइंड टोटल वर्क. टोटल वर्क इज 5 मैन इंटू 12 डेज मल्टीप्लाई विद द एफिशिएंसी ऑफ 1 मैन दैट इज 6 विद द नंबर ऑफ डेज इन विच वर्क इज कंप्लीटेड दैट इज 360 यूनिट इज टोटल वर्क. अब हमें, हमने क्या किया कि हमने एक मैन की और एक वीमेन की हमने क्या कहते हैं एफिशिएंसी निकाल ली 6 और 5. अब हमें टोटल वर्क निकालना है. टोटल वर्क हम कैसे निकालेंगे, हम जो है कि जो हमारे जो 5 मैन हैं, हम मैन, एक मैन की एफिशिएंसी कितनी है 6 यूनिट है, हमने मल्टीप्लाई कर दिया 6 यूनिट से और नंबर ऑफ डेज से मल्टीप्लाई कर दिया जिसमें 5 मैन और 6 वीमेन जो है हमारे काम को पूरा करते हैं, तो हमारा टोटल वर्क कितना आ गया, 360 यूनिट आ गया. अब हमें ये बताना है कि इस काम को 2 मैन और 12 वीमेन कितने टाइम में पूरा करेंगे. तो पहले हम क्या करेंगे, 2 मैन और 12 वीमेन का एफिशिएंसी फाइंड आउट करेंगे. अब हमें पता है कि जो है हमें एक मैन की एफिशिएंसी कितनी है 6 यूनिट, मल्टीप्लाई कर देंगे हम. ऐसे ही एक वीमेन की जो एफिशिएंसी है कितनी है 5 यूनिट, अब इधर हम मल्टीप्लाई कर देंगे 12 को 5 से, तो हमें क्या मिलेगा, कंबाइन एफिशिएंसी मिलेगी मैन और वीमेन की, दैट इज 72 यूनिट्स. अब हमें टाइम फाइंड आउट करना है कि जिसमें 2 मैन और 12 वीमेन जो है इस काम को पूरा करेंगे. तो टोटल वर्क कितना है हमारा, 360 यूनिट. 360 यूनिट को हम डिवाइड कर देंगे कंबाइन एफिशिएंसी से 5 मैन की और 12 वीमेन की, दैट विल गिव यू द टाइम इन विच वर्क इज कंप्लीटेड बाय 2 मैन एंड 12 वीमेन, दैट इज 5 डेज. Now the next question is, 1 man or 2 women or 3 children can complete a work in 44 days. In what time 1 man, 1 woman and 1 boy together will finish the work. हमें बताया गया है कि एक आदमी और दो औरत और तीन बच्चे किसी काम को 44 days में पूरा करते हैं. हमें ये बताना है कि एक आदमी, एक औरत और एक बच्चा मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे. नाउ
from the first statement, it is clear that one man or two women or three children can complete a work in 44 days. That means the efficiency of one man is equal to two women or is equal to three children. So, we have to find the individual efficiency of one man, one woman or one children. So, what we do, we will take their LCM, that is 6. Divide this 6 with 1, we get the efficiency of man, that is 6. Similarly, efficiency of women, that is 3. And similarly, of the efficiency of children, that is 2. So, now we have the individual efficiency of man, women and children, that is 6:3:2. Now, first of all, we have to find the total work. So, one man can complete this work in 44 days. That means multiplying with the efficiency of man, that is 6, with the number of days, that is 44, this will give you the total unit of work. This will represent the total work. Now, what the second statement says, in what time one man, one woman or one boy can complete this task? So, first of all, we have to find the combined efficiency of one man, one woman and one boy, or you can say one child. So, the efficiency of man is 6, efficiency of women is 3 and efficiency of one boy is 2. So, the combined efficiency of one man, one woman and one boy, that is equal to 11 units. So, we have to find the number of days in which one man, one woman and one boy together will finish the work. Now, the total work is 6 into 44 units. Divide this total work with the efficiency of one man, one woman and one boy, that is 11. Now, we find the number of days in which work is completed by one man, one woman and one boy. हमने क्या किया? हमें question में बताया गया है कि एक आदमी, दो औरतें और तीन बच्चे किसी काम को 44 days में पूरा करते हैं. इसका मतलब क्या हुआ? कि एक man की efficiency दो women के equal है और तीन children के equal है. अब हमें तीनों की individual efficiency find out करनी है, तो हमने LCM ले लिया. LCM से हमें man की, woman की और क्या कहते हैं children की जो है efficiency मिल गई. कितनी आई? 6:3:2. अब हमें total work निकालना है. Total work कैसे निकालेंगे? जो वन मैन की एफिशिएंसी है उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे 44 डेज से, तो हमें टोटल वर्क मिल जाएगा. और हम टोटल वर्क यहां से भी निकाल सकते हैं. टू वुमेन की एफिशिएंसी कितना होगा? 2 into 3, दैट इज 6. 6 को मल्टीप्लाई कर देंगे 44 से, तब भी हमारा टोटल वर्क इतना ही आएगा. अब हमें ये जो टोटल वर्क है, हमें किससे करवाना है? हमें वन मैन से, वन वुमेन से एंड वन बॉय से करवाना है. तो हमने तीनों की कंबाइन एफिशिएंसी निकाल ली. कंबाइन एफिशिएंसी कितनी आ गई हमारी? 11 यूनिट्स आ गई. अब टोटल वर्क को हमने कंबाइन एफिशिएंसी से डिवाइड कर दिया, तो हमें नंबर ऑफ डेज मिल गए जिसमें ये तीनों मिलकर काम को पूरा करेंगे. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, 4 मेन कैन डू अ पीस ऑफ वर्क इन 6 डेज व्हाइल 3 वुमेन कैन कंप्लीट द सेम वर्क इन 16 डेज. Then find one man and two women can together finish the same work in how many days? हमें question में क्या कहा गया है कि 4 आदमी किसी काम को 6 दिन में पूरा करते हैं, जबकि उसी काम को 3 औरतें 16 दिन में पूरा करती हैं. हमें बताना है कि एक आदमी और दो women जब इस काम को करेंगी तो कितने दिन में पूरा करेंगी. तो फर्स्ट स्टेटमेंट से हमें क्या पता चलता है कि 4 मेन कैन डू अ पीस ऑफ वर्क इन 6 डेज. दैट मींस जो हमारा टोटल वर्क कितना होगा? 4 मेन इनटू 6 डेज. सिमिलरली ये भी हमारा टोटल वर्क होगा, क्योंकि उसी काम को 3 वुमेन जो है हमारा 16 डेज में पूरा करती हैं. अब ये भी टोटल वर्क है, ये भी टोटल वर्क है, दोनों को इक्वेट कर दिया. दैट इज 24 मेन दैट मस्ट बी इक्वल टू 48 वुमेन. और यहां से हम क्या करेंगे? इंडिविजुअल एफिशिएंसी फाइंड आउट कर लेंगे मैन की और वुमेन की. दैट इज इक्वल टू 48 डिवाइड बाय 24, दैट इज 2:1. अब हम टोटल वर्क निकालेंगे. टोटल वर्क कैसे फाइंड आउट करते हैं? जो हमारा टोटल वर्क कितना है? टोटल वर्क इज
4 man into 6 days. अब हमें एक मैन की इंडिविजुअल एफिशिएंसी पता है, कितनी है हमारी इंडिविजुअल एफिशिएंसी, हमारी है 2 यूनिट. तो अब हम 4 को मल्टीप्लाई कर देंगे मैन की एफिशिएंसी से, तो हमें टोटल वर्क मिल जाएगा, दैट इज़ 48 यूनिट्स. अब ये जो 48 यूनिट्स वर्क है हमें किससे करवाना है, ये हमें 1 मैन से और 2 वीमेन से करवाना है. तो पहले हम क्या करेंगे, हम कंबाइन एफिशिएंसी निकाल लेंगे 1 मैन की और 2 वीमेन की. अब हमें पता है कि जो एफिशिएंसी जो मैन की है वो कितनी है, 2 यूनिट है, और वीमेन की कितनी है, 1 यूनिट. तो टोटल यूनिट कितनी आ गई हमारी, 4 यूनिट्स. ये कंबाइंड एफिशिएंसी है किसकी, 1 मैन की और 2 वीमेन की. अब हमारा जो टोटल वर्क है जब उसको हम एफिशिएंसी से डिवाइड कर देंगे कंबाइन एफिशिएंसी से 1 मैन की और 2 वीमेन की, तो हमें नंबर ऑफ डेज मिल जाएंगे जिसमें वो काम को पूरा करेंगे, दैट इज इक्वल टू 12 डेज. आई रिपीट, हमने क्या किया कि 4 मैन जो है काम को 6 डेज में पूरा करते हैं, और उसी काम को जो है 3 वीमेन 16 डेज में पूरा करते हैं. तो ये हमारा टोटल वर्क हुआ और ये भी टोटल वर्क हुआ, दोनों को इक्वेट कर देंगे हमें मैन और वीमेन का रेशियो मिल जाएगा, एफिशिएंसी रेशियो 2:1. अब हमें क्या करना है, टोटल वर्क फाइंड आउट करना है. तो टोटल वर्क हम यहाँ से भी फाइंड आउट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर देंगे एक वीमेन की एफिशिएंसी से 3 को और इंटू 16, तब भी हमारा टोटल वर्क कितना आएगा, 48 यूनिट्स आएगा. अब हमें ये जो 48 यूनिट वर्क है वो हमें किससे करवाना है, वो हमें 1 मैन एंड 2 वीमेन से करवाना है. तो हमने कंबाइन एफिशिएंसी निकाल ली 1 मैन की और 2 वीमेन की, दैट इज़ 4 यूनिट्स. अब टोटल वर्क को हमने कंबाइन एफिशिएंसी से डिवाइड कर दिया, तो हमें टाइम मिल जाएगा जितने दिनों में एक आदमी और 2 औरत काम को पूरा करेंगे, वो आ गया हमारा 12 डेज. नाउ द लास्ट क्वेश्चन इज, 6 मैन एंड 8 वीमेन कैन कंप्लीट अ वर्क इन 10 डेज व्हाइल 26 मैन एंड 48 वीमेन कंप्लीट द सेम वर्क इन 2 डेज. देन फाइंड आउट इन हाउ मेनी डेज 15 मैन एंड 20 वीमेन कैन कंप्लीट द सेम वर्क. हमें क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि जो 6 मैन हैं और 8 वीमेन किसी काम को 10 दिन में पूरा करते हैं, और जबकि 26 मैन और 48 वीमेन जो है काम को 2 दिन में पूरा करते हैं उसी काम को. और हमें जो काम है 15 मैन और 20 वुमेन से कराना है कि वो मिलकर काम को कितने दिन में पूरा करेंगे. कम टू द सॉल्यूशन, 6 मैन एंड 8 वीमेन कंप्लीट अ वर्क इन 10 डेज, ये जो है हमारा टोटल वर्क होगा. वाइल द सेम वर्क इज डन बाय 26 मैन एंड 48 वीमेन इन 2 डेज, दिस इज ऑल्सो आर टोटल वर्क. सो बाय मल्टीप्लाइंग वी गेट 60 मैन प्लस 80 वीमेन मस्ट बी इक्वल टू 52 मैन प्लस 96 वीमेन. दैट मीन्स 8 मैन मस्ट बी इक्वल टू 60 वीमेन. हेयर वी गेट द एफिशिएंसी रेशियो ऑफ 1 मैन एंड 1 वीमेन, दैट इज 2:1. हमने क्या किया, हमें जो बताया गया है कि 6 आदमी और 8 औरतें किसी काम को 10 दिन में पूरा करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, ये हमारा टोटल वर्क है, और उसी काम को 26 आदमी और 48 औरत जो हैं 2 दिन में पूरा करते हैं. तो हमने टोटल वर्क को कंपेयर कर दिया, सॉल्व करने के बाद हमें मैन का और वीमेन का जो इंडिविजुअल रेशियो है वो 2:1 मिल गया. तो अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, अब हमें जो है टोटल वर्क फाइंड आउट करना है. तो टोटल वर्क कितना है हमारा, 6 मैन प्लस 8 वीमेन इंटू 10. अब जो 1 मैन की जो एफिशिएंसी है वो कितनी है, 2 है, जो 1 वीमेन की एफिशिएंसी कितनी है, 1 है. तो हमें टोटल वर्क मिल गया, दैट इज इक्वल टू 200 यूनिट. अब ये जो टोटल वर्क है ये टोटल वर्क कौन करेगा, 15 मैन एंड 20 वीमेन. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम कंबाइन एफिशिएंसी निकाल लेंगे 15 मैन का और 20 वीमेन का, दैट इज इक्वल टू, अब 1 मैन की एफिशिएंसी कितनी है, 2, 1 वीमेन की एफिशिएंसी कितनी है, 1, दैट इज 50 यूनिट्स, ये जो कंबाइन एफिशिएंसी है.
अब हमें नंबर ऑफ डेज फाइंड आउट करने हैं जिसमें 15 मैन और 20 वीमेन जो है, ये जो टोटल वर्क है 200 यूनिट्स, इसको कंप्लीट करेंगे। तो दोनों का कंबाइन एफिशिएंसी कितना है, 15 मैन का और 20 वीमेन का, दैट इज 50 यूनिट्स। डिवाइड टोटल वर्क विद द कंबाइंड एफिशिएंसी, वी गेट द नंबर ऑफ डेज इन विच वर्क इज कंप्लीटेड, दैट इज 4 डेज। नाउ आई रिपीट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड द इंडिविजुअल एफिशिएंसी ऑफ मैन एंड वीमेन, दैट इज 2:1। नाउ व्हाट विल वी डू, वी विल फाइंड टोटल वर्क। टोटल वर्क इज 6 मैन प्लस 8 वीमेन इनटू 10, सो मल्टीप्लाई दिस 6 विद द इंडिविजुअल एफिशिएंसी ऑफ मैन और इंडिविजुअल एफिशिएंसी ऑफ वीमेन, वी गेट द टोटल वर्क, दैट इज 200 यूनिट। Now what we have to find, we have to find the combined efficiency of 15 men and 20 women, that comes out to be 50 units. So number of days can be find out dividing the total unit of work with the combined efficiency of 15 men and 20 women, we get the number of days, that must be equal to 4 days in which work is completed.